ये उपाय खांसी के लिए है। और खांसी कुछ ऐसी होती है जो रात को सोते वक्त ज़्यादा आती है। तो रात को ज़्यादा आने वाली खांसी के लिए आप शुंठी, नागरमोथा, गुड़ और छोटी काली हरड़, इन चारों को मिलाकर, समान मात्रा में मिलाकर गोली बनाकर आप मुंह में रखें तो इनसे खांसी की प्रॉब्लम दूर होगी।